भाई तुम लोग एक चीज नोटिस किया है क्या भाई? पढ़ाई के नाम पर हम लोग को नौकर बनाया गया है। तू कैसे? खेत रामू का है, खेती रामू कर रहा है और लंबाई चौड़ाई देकर साला क्षेत्रफल हम लोग से निकलवा रहा है। बताओ, ये सब नौकरी वाला ना काम है। तो गाड़ी कोई और चला रहा है और दूरिया चल हम लोग को निकालना पड़ रहा है। बताओ, पैदा कोई और ले रहा है, मर कोई और रहा है और उसका डेट हम लोग को याद करना पड़ रहा है। बताओ। चाल पे कोई और जा रहा है, घूम भी वो रहा है, मजा भी वो ले रहा है और उसका नाम हम लोग से याद करवाया। बताओ। और तो और भाई, न्यूटन के सर पर सेब गिरा तो उसको ना ये सब चीज प्रूफ करना चाहिए। उस साला पूरे दुनिया से प्रूफ करवा रहा है। नौकर का काम है। एक और चीज भाई, हम लोग रह रहे हैं अपना मोहल्ले में, खाना खा रहे हैं अपने घर में, दूध बैठ रहे हैं अपने घर में। आज साला राजधानी याद करने के दे रहा है नेपाल पाकिस्तान चाइना का। भाई तुम लोग एक चीज नोटिस किया है क्या भाई? पढ़ाई के नाम पर हम लोग